أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قابل احترام معزز علماء کرام بزرگان محترم نوجوان ساتھیوں پردہ نشین خواتین اسلام اور معصوم بچوں تمام قسم کی تعریفات و توصیفات کبریائی بڑائی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو جملے انبیاء علیہ السلام پر خصوصاً اس ہستی اقدس مقدسہ پر جن کا نامی نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ حضرات گرامی قدر، رب کائنات نے اس وسیع کائنات میں بے شمار مخلوقات کو پیدا کیا ہے، کہیں چرین کہیں پرین، کہیں جمادات کہیں نباتات۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں جمادات بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ نہیں چاہا۔ رب کہتا یجھے تباک تم اس سے بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں نباتات بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب کہتا یجھے تباک تم اس سے بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں آسمان میں چمکدار ستارے اور سیارے بنا کر پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں پہاڑ اور پتھر بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب کہتا یجھے تباک تم اسی بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں درخت اور چھوٹے چھوٹے پودے بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب کہتا یجھے تباک تم اسی بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں ایک جانور بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں چرندے پرندے بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب نے کہا مجھے تباک تم اسے بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں بل میں رہنے والی چونٹیاں بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب کہتا مجھے تباک تم اسے بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں سمندر میں رہنے والی مخلوق مچھلیاں بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب کہتا مجھے تباک تم اسے بھی چون لیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں انسان بنا کے پیدا کیا، انسانوں میں کفار ہیں، مشرکین ہیں، یہودی ہیں اور عیسائی ہیں۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں کفار اور مشرکین کے گھروں میں پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب نے کہا مجھے تباک تم اسے بھی چون لیا۔ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں یہودیوں کے عیسائیوں کے گھروں میں پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا۔ رب کہتا مجھے تباک تم اسے بھی چون لیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مسلمان بنا کے پیدا کیا، اور مسلمانوں کے گھروں میں بعض کفار اور مشرکین بھی ہیں، بعض مسلمانوں کے گھروں میں شرک اور بدعات میں مبتلا ہیں۔ حضرات، اللہ رب العالمین نے ہمیں مسلمان کے گھروں میں شرک اور بدعات، خلافات، رسومات سے چون کر ایک توحید پلیٹ فارم پہ جمع کیا ہے۔ حضرات، یہ سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں خالص توحید کے پلیٹ فارم پہ جمع کیا ہے۔ اگر یہ توحید نہ ہو، ہمارا دنیا میں رہنا، زندگی گزارنا بیکار اور ضائع ہے، توحید کے بغیر بیکار ہے۔ حضرات، یہ تمہید کلمات کے بعد میں جس موضوع پر روشنی ڈالنے جا رہا ہوں، موضوع سخن ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضے۔ حضرات،
मालूम ये होना चाहिए कि मोहब्बत किसको कहते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा क्या है, कैसे नबी से मोहब्बत करनी चाहिए, इताअत कैसी करनी चाहिए, मोहब्बत किसको कहते हैं, सहाबे किराम किस से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह मोहब्बत करते थे। आज हम मोहब्बत का दावा है, क्या हम सही मानों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत कर रहे हैं? खुद अंदाजा कीजिए हजरात, अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान पर बहुत सारे एहसानात किए हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान पर किसी एहसान को नहीं जतलाया है। ये नहीं फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, ऐ मोमिनों, हमने तुम्हें देखने के लिए दो आंख अता किए तो तुम पर बहुत बड़ा मेरा एहसान है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये भी नहीं फरमाया, ऐ मोमिनों, हमने तुम्हें चलने के लिए दो पैर अता किए तो तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने भी ये नहीं फरमाया कि ऐ मोमिनों, तुम्हें पकड़ने के लिए, काम करने के लिए मैंने दो हाथ अता किए तो तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने ये भी नहीं फरमाया कि ऐ मोमिनों, तुम्हें सांस लेने के लिए मैंने आकर नाक अता किया तो तुम पर बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी नहीं फरमाया, ऐ मोमिनों, तुम्हें आवाज सुनाई के लिए, सुनने के लिए, सिमात के लिए दो कान अता किए तो तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी नहीं फरमाया कि ऐ मोमिनों, तुम्हें समझने के लिए, गौर फिक्र करने के लिए मैंने दिमाग अता किया, दिल अता किया तो तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी नहीं फरमाया, ऐ मोमिनों, तुम्हें रहने के लिए, जिंदगी गुजारने के लिए मैंने जमीन को फर्श बनाया, आसमान को छत बनाया तो तुम पर बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी नहीं फरमाया, ऐ मोमिनों, तुम्हें गर्म रोशनी हासिल करने के लिए, गर्मी हासिल करने के लिए मैंने सूरज को आग का गोला बनाया तो तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया। हजरात, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किस नियामत पर एहसान नहीं जतलाया, अगर जतलाया तो किस बात पर? لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه من كانوا من قبل لا في ضلال مبين। الله تبارك وتعالى نے فرمایا, تحقیق کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود تمہیں میں سے, یعنی مومن جو آ کر اہل ایمان, جو آ کر جو مکے کی سرزمین میں رہنے والی قوم میں, जो कुरैश के कौम में से तुम्ही में से ऐसे रसूल को मबूस फरमाया जो तुम्ही अल्लाह तबारक व तआला की आयतें पढ़ के सुनाता है और तुम्हारी जिंदगी को आरास्ता पैरास्ता करता है। हजरत, इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, लक़द मन अल्लाहु, तहकीक के अल्लाह तबारक व तआला अहले ईमान पर बहुत बड़ा एहसान किया, खुद उन्हीं में से कैसे रसूल को मबूस फरमाया जो उन्हीं अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम सुनाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम मजीद की, कुरान मजीद की आयतें पढ़ के सुनाता, उनकी ज़िंदगी को रास्ता पैरास्ता करता है। इससे पहले लोग सरी गुमराही के शिकार थे। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और रसूल बनाकर भेजना अहल ईमान पर बहुत बड़ा, सबसे बड़ा एहसान जतलाया है। तो मतलब यह है कि जब अल्लाह रब्बुल आमीन ने एहसान के तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल पेश की, मेरा और आपका हक बनता है कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा अगर किसी हस्ती को, किसी शख्सियत से ज्यादा हम अजीज समझे, मोहब्बत करें, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरात, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बुन अल्लाह फत्तबियूनी युहिब्बुकुम अल्लाह यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। ऐ नबी, अगर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ऐ मोहम्मद, कह दीजिए अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, फत्तबियूनी, मेरी इताअत करो तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा, अल्लाह गफूर रहीम है। हजरात, अगर कोई बंदा अल्लाह से मोहब्बत करना चाहता है, अगर कोई बंदा अल्लाह की कुर्बत हासिल करना चाहता है, अगर कोई बंदा अल्लाह की रजामंदी हासिल करना चाहता है, अल्लाह से करीब होना चाहता है, उसे चाहिए कि वो अल्लाह के नबी से मोहब्बत करे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजामंदी हासिल करे, अल्लाह के नबी की इताअत करे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे आकर कुर्बत हासिल करे, करीब हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरामीन को, वो अपनाए, उस पर
एक अमली जामा पहनाए। हजरात, सबसे ज्यादा अगर इस दुनिया में मोहब्बत का जो हक रखते हैं वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक के तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारे बच्चे, तमाम खानदान, तमाम लोगों से, कायनात में बसने वाले तमाम लोगों से सबसे ज्यादा मुझे अजीज ना समझें, महबूब ना समझें, उस वक्त तक तुम कोई मोमिन नहीं हो सकते। हजरात, अगर ईमान कामिल होना है, अगर ईमान मुकम्मल होना है, तो चाहिए कि सबसे ज्यादा वो, सबसे पहले और सबसे ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करे, वरना मोमिन नहीं हो सकता है। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल किया, आए उमर, तुम्हारे नजदीक सबसे महबूब कौन है, सबसे अजीज कौन है? उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, ऐ उमर, तुम मोमिन नहीं हो सकते, ऐ उमर, तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक तुम्हारे तमाम कुंबे, कबीले, खानदान, तुम्हारी जान से भी ज्यादा, जब तक मैं महबूब ना हो जाऊं, उस वक्त तक कोई मोमिन नहीं हो सकता। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आए उमर, अब बतलाओ तुम्हारे नजदीक सबसे महबूब कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने कहा, आए अल्लाह के नबी, सबसे महबूब, सबसे अजीज आप हैं और उसके बाद मेरी जान है। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आए उमर, अब तो मोमिन है। हजरात, मोहब्बत का माना क्या है? लोग मोहब्बत का माना ये समझते हैं, बाज लोग नबी के नाम पर, नबी का नाम आने पर बोसा देना, चूमना, या खामत कही जाती है तो बैठ जाना, ये नहीं है मोहब्बत। ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, इताअत की जाए, बगैर शर्त के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की जाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को एक अमली जामा पहनाना चाहिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना चाहिए, इताअत करना चाहिए। इताअत का माना यह है कि देखिए, जब भी, जहां भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आ जाए, नबी की हदीस आ जाए, नबी की सुन्नत आ जाए, हम तमाम चीजों को, तमाम अकवाल को, तमाम फेल को, अपनी ख्वाहिशों को, दूसरों की ख्वाहिशों को, दूसरों के अकवाल को अलग रख देना है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर, हदीस पर अमल करना चाहिए। देखिए साहब इकराम का क्या जज्बा था। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में दाखिल हो रहे थे और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि बैठ जाओ। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु उसी जगह बैठ गए, मस्जिद में दाखिल नहीं हुए, क्योंकि वो ये फरमान सुने, ये आवाज सुने कि बैठ जाओ, तो ये नहीं सोचे ये किसके लिए हुक्म है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, फौरन उस पर अमल किए थे। साहब इकराम के अंदर क्या जज्बा था। अल्लाह अकबर, एक साहब रसूल की उंगली में सोने की अंगूठी रहती है, रिंग और अंगूठी रहती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं और उसके बाद कहते हैं, क्या तुम जहन्नम की आग में जाना, जलना पसंद करोगे? ये कहकर निकाल के फेंक दिया और उसके बाद दूसरे साहबे कराम, दूसरे साथी कहते हैं कि उस अंगूठी को, रिंग को उठा लो, इस्तफादा हासिल करो। साहबे कराम का अल्लाह पर जवाब था, मैं उस रिंग को, अंगूठी को कैसे उठाऊं जिस अंगूठी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद करके फेंक दिया, मेरा ईमान ये गवारा नहीं करता कि दोबारा इससे, इस चीज से मैं इस्तफादा हासिल करूं। ये इस तरह इताअत का जज्बा था। एक मर्तबा देखिए, एक वक्त ऐसा भी था, घरेलवी जो पालतू गधे हैं, घरेलवी गधे का गोश्त पहले हराम नहीं था, लोग इस्तेमाल करते थे, खाते थे। जब हराम का हुक्म नाफिज हुआ, साहबे इकराम एक जगह पर रुके थे, भूखे और प्यासे थे, गधे का गोश्त पक रहा था, हांडियां पक रही थी, उसी इस्ना में मुनादे रसूल ने ऐलान किया कि अल्लाह के नबी ने, अल्लाह तबारक व तआला ने घरेलू गधे के गोश्त को हराम करार दिया है,
अल्लाह अकबर, देखिए इताअत का क्या जज्बा था। सहाबे किराम फौरन उस पर अमल किए और उस हानियों को फेंक देते हैं, भूख के मौजूद भी ये नहीं सोचते कि हुक्म अब नाफिज होकर है, अब सादिर होकर है, बाद अमल कर लेंगे। नहीं, फौरन उस बात पर अमल करते हैं सहाबे किराम। ये जज्बा था सहाबे किराम का, भूख के बावजूद भी। लेकिन आज सूरत हाल ये है हमारे मुस्लिम समाज में, माशरे में कितने ऐसे लोग नशे वाली चीजें, बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, हंस पान, पुराग, नशे वाली चीजें इस्तेमाल करते रहते हैं। उनसे कहो ये हराम है, हराम है, नशे की चीज हराम है, ममनू है, अल्लाह ने हराम करार दिया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, बावजूद इसके रुकते नहीं। अल्लाह अकबर, बताओ क्या ये मोहब्बत है? जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आ जाए, नबी की सुन्नत आ जाए, नबी की हदीस आ जाए, फौरन उस बात पे अमल करना चाहिए। वही मोमिन हो सकता है, उसी वक्त उसका ईमान मजबूत हो सकता है, वो कामिल ईमान हो सकता है। हजरात, आज कितने ऐसे लोग हैं नबी की मोहब्बत के नाम से मिलाद मनाते हैं और कहते हैं अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह। आप देखे होंगे ज्यादा सिटियों में, शहरों में सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के नाम से मिलाद मना रहे थे, नाचना, कूदना, डांस करना। अस्तगफिरुल्लाह कि मेरे और आपके नबी इसलिए आए थे क्या? नाचना सिखाने के लिए आए थे? मेरे और आपके नबी हमारी जिंदगियों को संवारने के लिए आए थे, हमारे अकाइद को दुरुस्त करने के लिए आए थे, हमारी जिंदगी को अरास्ता पैरासा करने के लिए आए थे। अगर मिलाद बनाना, बर्थडे बनाना ये बेहतर होता तो खुद अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में हुक्म देता, बेहतर होता तो हुक्म देता और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो 3 साल जिंदा रहे और इल्म-ए-नुबुव्वत की 20 पर 3 साल जिंदगी थी, कभी भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाद नहीं मनाए। अगर ये बेहतर होता, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी बात नहीं कि भूल गए हो। हजरात, वो नबी जो हमें अखलाक का सबक देने के लिए आए थे, वो नबी हमें आदाब जिंदगी सिखलाने के लिए आए थे, वो नबी हमारे अकायद को दुरुस्त करने के लिए आए थे, वो नबी हमारी जिंदगी को अरास्ता पैरास्ता करने के लिए आए थे, वो नबी हमें नारे जहन्नम से बचाने के लिए आए थे, वो नबी हमें अजाब कब्र से बचाने के लिए आए थे, वो नबी हमें जिंदगी गुजारने का तरीका बतलाने के लिए आए थे, वो नबी हमें हुकूकुल्लाह बतलाने के लिए आए थे, वो नबी हुकूकुल इबाद बतलाने के लिए आए थे, वो नबी हमें बीवी और शोहर के हकूक क्या हैं और बंदों के हकूक क्या हैं बतलाने के लिए आए थे, वो नबी हमें सोने का तरीका बतलाने के लिए आए थे, वो नबी बैतुल खला में कैसा जाना, कैसा आने का तरीका बतलाने के लिए आए थे, वो नबी हमें चप्पल पहनने का तरीका बतलाने के लिए आए थे। नाउज़ुबिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, क्या वो नबी मिलाद बनाना भूल गए? ऐसी बात नहीं है। अगर ये दीन की बात होती, इस्लाम की बात होती तो बतलाती। मेरे भाइयों, ये आकर क्या है, इस्लाम में नहीं है, ये गैरों की तहजीब है, इससे बचना जरूरी है। मेरा और आपका ये हक बनता है, रोकना चाहिए। सड़कों में दूसरों को अजियत पहुंचाते हुए, तकलीफ पहुंचाते हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नहीं तौहीन कर रहे हैं। नबी के नाम पर वो नबी आए थे कि किसी को अजियत पहुंचाने के लिए नहीं, और दूसरों का दुख और परेशानी खुद ले आ करते थे। आज कितने ऐसे हमारे मुसलमान भाई हैं रास्तों में, सड़कों पर, जो जाम करके ट्रैफिक को तकलीफ देते हैं और नारेबाजी करते हैं, डांस करते हैं, नाचते हैं, कूदते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, ये इस्लाम नहीं है, ये नबी का तरीका नहीं है, गैर तहजीब है, इससे गैर मुस्लिम मुतासिर नहीं होंगे, बुरा तासुर लेंगे, अच्छा तासुर। वो नबी आए थे हमें अखलाक का सबक देने के लिए, हम अच्छा किरदार पेश करना चाहिए, अच्छा अखलाक पेश करना चाहिए गैर मुस्लिम के सामने। और उनके मुकाबले में वो अपने त्योहारों में जश्न करते हैं, तकलीफ पहुंचाते हैं, उससे ज्यादा हम पहुंचाना, उससे ज्यादा संवारना, ऐसा नहीं मेरे भाइयों। हम अच्छा अखलाक का दर्स देना चाहिए, हम उनको दावत देना चाहिए। हम एक दाई मिजाज रखते हैं तो दावत देने से पहले हमारा अखलाक को सुधारना चाहिए और उनको अच्छे अखलाक किरदार का सबक और दर्स देना चाहिए। हजरात,
वो नबी, याद रखो ये होता, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बनाए, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नहीं बनाए। मिलाद अगर बेहतर होता, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला का दौर था, उसके बाद उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला का दौर और अली रजी अल्लाह तआला का दौर। इस तरह बेशुमार सहाबे किराम की जिंदगियों में कोई नहीं बनाए, अबू हनीफा रहमतुल्लाह, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह, किसी के पास ये नहीं है मेरे भाइयों, कोई बनाने का हुक्म नहीं दिए। ये आकर नहीं, ये चीज़ है, ये बिदात है, इसको छोड़ना चाहिए, इसको रोकना चाहिए। इस मिलाद नबी को मेरे भाइयों, ईद हमारे दो ही हैं, लेकिन तीसरी ईद की इजाज़त इस्लाम हमको नहीं देता है। मेरे भाइयों याद रखो, सहाबा इकराम नबी से किस तरह मोहब्बत करते थे, देखिए। अल्लाहु अकबर, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखिए। मुहाजरीन हजरात हिजरत कर चुके हैं, मक्का से मदीना पहुँच चुके हैं, दिल में अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में मोहब्बत है, नबी से मुलाकात करना है, नबी का चेहरा, नबी की दीदार देखने के लिए बेताब थे। और कहते हैं, खुद अपना वाकया बयान करते हैं, मैं हिजरत करने के लिए निकला, ऊंट पर, ऊंटनी पर मैं सवार हूँ, गोद में मेरा बेटा है, पीछे मेरी बीवी है, और उसके बाद सबसे पहले मेरे घर वालों को खबर पहुंचती है, मेरा ससुर आके खड़ा हो जाता है और कहता है, आए अब्दुर्रहमान कहाँ का इरादा है, और कहा मदीने वाले का। अगर मदीना जाना है, अपनी बीवी छोड़ के जाना होगा, हम अपनी बेटी को तुम्हारे साथ जाने नहीं देंगे। बीवी छीन ली गई, और जरा आगे बढ़ते हैं, बापा के ऊंटी की लगाम को थाम लेता है और कहता है कि आए अब्दुर्रहमान कहां जा रहे हो, कहा मदीने वाले के पास जा रहा हूं। अगर मदीने वाले के पास जाना होगा तो अपना बेटा छोड़ के जाना होगा। वो कहते हैं, जब बेटे की बात आई, मुझे बहुत चोट हुई, बहुत तकलीफ हुई। क्यों तकलीफ नहीं होती, बेटे की मोहब्बत औरों को क्या मालूम है, बेटे की मोहब्बत उस बाप से जाकर पूछो जिस बाप को रब्बे कायनात बेटा देकर छीन लिया हो, उसको मालूम है बेटे की कदर और मोहब्बत। और अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, मेरे बाप ने कहा, ऐ अब्दुर्रहमान सुनो, या तुम अपने बेटे की मोहब्बत छोड़ना होगा, या मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत को छोड़ना होगा। ये कहते हैं, ये बात सुनते ही मेरी आंखों में आंसू बह गए, मैं अपनी निगाह को जमीन से आसमान तक किया, ऊपर उठाकर कहा, क्या है बूजान, ये एक बेटा नहीं अब्दुर्रहमान के अगर हजार बेटे भी हो जाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए कुर्बान है। अब्दुर्रहमान एक करके सारे बेटों की कुर्बानी देने के लिए तैयार है, बेटा भी लेकर जाओ, बेटा भी छीन लिया गया। और आगे बढ़ते हैं, भाई आते हैं, आकर पैसे की पोटली छीन कर जाते हैं, और एक आखिर भाई रहता है, वह ऊंटनी की लगाम को थाम लेता है और कहता है, ऐ अब्दुर्रहमान तुम मदीना जाना होगा, मक्के के सरजमीन से कमाई हुई इस ऊंटनी को भी छोड़ के जाना होगा, ऊंटनी भी छीन ली गई, बीवी छीन ली गई, बेटा छीन लिया गया, पैसे की पोटली छीन ली गई, आखिरकार सवारी भी छीन ली गई। कहते हैं कि मैं निकला, शदीद गर्मी में नंगे पैर चल रहे हैं, मक्के की वो सरजमीन, वो रेत, वो बालू, गरम गरम बालू में चल रहे हैं, पैरों से भी खून, होठों से भी खून, उसी हालत में जा रहे हैं और मदीना पहुंचते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा कर देखते हैं, सामने अब्दुर्रहमान मौजूद होते हैं और कहते हैं, ऐ अब्दुर्रहमान कैसे आए हो। कहा, अल्लाह के नबी, ऐ अल्लाह के नबी, सब कुछ लुटा के आया हूँ, ईमान बचा के आया हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ अब्दुर्रहमान तुम सब कुछ लुटा के नहीं आए हो, सिर्फ ईमान बचा के नहीं आए हो, बल्कि तुम जन्नत को पा के आए हो और अपने रब की रजा को हासिल करके आए हो। हजरात, उसके बाद अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला का ये वाकया सुनकर एक सहाबी खड़े होते हैं और कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुर्रहमान ने रब की रजा के लिए सारी चीजों की कुर्बानी दे के आए हैं, ऐ अल्लाह के नबी, अब्दुर्रहमान को रहने के लिए घर भी नहीं है, छत भी नहीं है, मकान भी नहीं है, मैं अब
हूँ, एक मेरा मकान है, आधा मकान देने के लिए तैयार हूँ। दूसरे साहबी खड़े हो जाते हैं और कहते हैं ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुर्रहमान ने दौलत को भी ठुकरा दिया और पैसे को भी ठुकरा दिया और उनको खाने पीने के लिए तिजारत के लिए माल भी नहीं है। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास जितना माल है मैं दो हिस्से में तकसीम कर देता हूँ, आधा माल मैं अब्दुर्रहमान को देने के लिए तैयार हूँ। तीसरे साहबी खड़े हो जाते हैं और कहते हैं ऐ अल्लाह के नबी, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुर्रहमान वो शख्सियत हैं अल्लाह की रजा के लिए सारी चीज़ों की कुर्बानी दे दी, बेटे की भी कुर्बानी, बीवी की भी कुर्बानी, माल की जायदाद की भी कुर्बानी दे दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको उनकी ज़ौजियत में बीवी भी नहीं है और जिंदगी बसर करने के लिए उनके बीवी उनके पास नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी ज़ौजियत में अल्लाह के नबी दो बीवियां हैं और सबसे हसीन जमील खूबसूरत जो बीवी है उसको तलाक देता हूं, उसको तलाक देता हूं इद्दत के बाद, कहिए अब्दुर्रहमान उससे निकाह करे। अल्लाह अकबर। हजरात, उनके दिलों में अल्लाह रब्बुल आमीन के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी मोहब्बत कूट कूट के भरी थी, वो अपने इस्लामी भाई के लिए बीवी की कुर्बानी देने के लिए तैयार, जायदाद की कुर्बानी देने के लिए तैयार, अपने मकान की कुर्बानी देने के लिए तैयार थे। हजरात, बताने का मकसद ये है कि वो सहाबा किराम का जज्बा था, इस तरह वो सहाबा किराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे, वो सहाबा किराम के दिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी। हज़रात, ये मौजू एक वसी मौजू है, बस मैं अपनी बात को सिमटने की कोशिश करता हूँ कि हज़रात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ये है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना चाहिए, छोटी छोटी जो सुन्नतें उस पर अमल करना चाहिए, चलने का तरीक़ा, बैठने का तरीक़ा, रफ्तार, गुफ्तार, बातचीत, ये तमाम चीज़ों पर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी छोटी सुन्नतों पर अमल करना चाहिए, मस्जिद में आने का तरीक़ा, जाने का तरीक़ा, बैतुल खला में आने जाने का, तमाम चीज़ों से मेरे भाइयों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना चाहिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत को जान कर, पहचान कर, उसको एक अमली जमा पहनाना चाहिए और सही हदीस पे अमल करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही हदीसें हैं उस पर हमारा एक अमली जमा होना चाहिए। बस अल्लाह ताला से दुआ गूँ कि अल्लाह ताला सबसे पहले कहने वाले को तौफीक दे और उसके बाद सुनने वालों को तौफीक दे। आमीन सुम आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।